के लिए लेके आए हैं साहिवाल गाय। दूसरी बार बच्चा देगी सेकंड लैक्टेशन के अंदर। फर्स्ट लैक्टेशन में इसने 14 से 15 लीटर दूध दिया है। आपकी बार उम्मीद ये करते हैं कि ये 17 से 18 लीटर दूध कम से कम निकालेगी। बहुत शाम शरीफ सुंदर गाय है, बहुत बढ़िया। जिस भाई को भी गाय लेना चाहते हैं वो हमारे नंबर से कांटेक्ट कर सकते हैं। बहुत बढ़िया सुंदर गाय, गल कंबल सुंडी ढांट हर चीज़ से सुंदर गाय है, बहुत बढ़िया।